तो गाइस आज हम बात करेंगे टसनडियामा टैबलेट के बारे में। टसनडियामा टैबलेट क्या है? एक कब वाली टैबलेट है। जैसे कि अपन बात करते हैं इसकी यूजेस की, तो इसका यूजेस सूखी खांसी, एलर्जी वाली खांसी, बलगम वाली खांसी, या आपको कफ आ रहा है खांसी में, आपको ठसका लगता है खांसी आने में, या आपको सुबह शाम खांसी होती है, एलर्जी वाली खांसी बोलते हैं उससे, इन सारी खांसी से में आप इसका यूज कर सकते हैं। ये बेहतरीन टैबलेट है, इसका बढ़िया रिजल्ट है। आपको डोसेज की बात करें तो एक एक टैबलेट सुबह शाम लेना होता है, या अपने डॉक्टर के बताए अनुसार। अब बात कर लेते हैं इसकी एमआरपी की। तो इसकी अपन एमआरपी देख सकते हैं इधर। इसकी एमआरपी अपनी 60 रुपये 94 पैसे है, मतलब 6 रुपये की एक टैबलेट, 10 टैबलेट की स्टेप है। प्लीज़ वीडियो अच्छा लगा